हमारे प्रिय मित्र लोग टाइल कंपनी एंड कोहिनूर वेस्टेज ब्रिज, ये हमारे सुपरवाइजर साहब हैं कंपनी की तरफ से। सोमनाथ अमावस की तरफ से, आज कंपनी की तरफ से भाइयों लोग का पार्टी है सहयोग। यहाँ चिकन के पार्टी है। हमारे गुरुदेव मनीष भाई कमिंग फॉलो मी। खा पिए पार्टी को कितना तो पैसा सेट हो